सो हेलो एवरीवन, जो बड़े हैं उनको सत श्री अकाल और जो छोटे हैं उनको कैसे हो छोटो। तो आज हम लोग जा रहे हैं यहाँ कल्याण टू शीलफाटा, कुछ गाड़ी के टायर्स वगैरह देखने थे, तो चलते हैं। और ये खड़ी है हमारी कलाशनिका वो सामने, शायद आपको दिख रही होगी। तो शुरू करते हैं। सो लेट्स बिगिन दोस्तों, चलते हैं कल्याण टू शीलफाटा, जो कि कुछ गाड़ी कलाशनिका हो, उसके टायर्स देखने कुछ। ये खड़ी है गाय माता हमारे घर के बाहर। तो लास्ट वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि ये जो मेरे घर का रोड है थोड़ा सा ख़राब है और हम चलते हैं ये शॉर्टकट वाले रोड से। क्या होता है ना दोस्तों, निकलना होता है अर्ली मॉर्निंग, लेकिन क्या हो जाता है कि जो मंडे टू सैटरडे मेरा जॉब है, तो सैटरडे लगभग मुझे घर पे आने में लेट हो ही जाता है। तो उस वजह से फिर लेट आना, लेट सोना, और फिर सवेरे फिर नींद भी खुलती नहीं है, क्योंकि पूरे हफ्ते की थकावट रहती है। तो इस वजह से फिर मैं बोला चलो यार आज भी गाड़ी का ही कुछ काम कर लेते हैं यार, नेक्स्ट टाइम देखेंगे कहीं चलना है तो फिर एक दिन पहले आप सबको इन्फॉर्म कर दूंगा। बाकी मेरे वीडियोस और मेरे जो शॉर्ट्स मैं अपलोड कर रहा हूँ, अगर आप लोग को अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक्स कीजिए और जितना हो सके शेयर कीजिए। क्या मुझे भी आप सबसे इंस्पिरेशन मिलेगा कि भाई हाँ, मुझे भी कोई देख ही रहा है, तो क्या होगा कि मैं और अच्छा मतलब कुछ क्रिएट करने की कोशिश करूँगा। फ़िलहाल तो कैसे है ना कि टाइमिंग का एडजस्टमेंट नहीं हो पा रहा है, क्योंकि मैं मॉर्निंग 10:30 निकलता हूँ और आता हूँ 9 PM रात में। तो उस हिसाब से क्या होता है ना कि टाइम बराबर मिल नहीं पाता है। तो टाइम ना मिलने के कारण दिक्कत यही हो जाती है कि मैं वीडियोस अपलोड नहीं कर पा रहा, बना नहीं पा रहा हूँ। इसलिए जो लॉन्ग राइड है वो संडे रखी थी, लेकिन फ़िलहाल वो भी मैं बराबर से कर नहीं पा रहा हूँ, क्योंकि सैटरडे हमेशा ही लेट हो जा रहा है। ये व्यू लास्ट टाइम भी मैंने आपको बताया था। तो रीज़न यही है बस, जो मेरा कंटिन्यूस वीडियोस नहीं आ रहे हैं उसका रीज़न यही है। लेकिन मैं शॉर्ट्स जो है मैं वो रेगुलर अपलोड कर रहा हूँ। और दूसरी बात ये ना कि शॉर्ट्स भी मेरे को उसके वीडियोस भी, शॉर्ट्स के भी वीडियोस लेने के लिए मुझे टाइम बराबर नहीं मिल रहा है। तो देखेंगे आगे कंटिन्यूटी कैसे होती है, क्या हो पाता है, कैसे आप सबका साथ मिलता है मुझे, उसके बाद में डिसाइड करेंगे कि आगे क्या करना है। लेकिन इतना श्योर है कि अब अगर मैं जुड़ा हूँ इस चीज़ से तो फिर मैं कंटिन्यूटी करूँगा ही करूँगा, बीच में ड्रॉप नहीं करने वाला। मेरे वीडियोस भले मेरे संडे टू संडे आए या बीच में हफ्ते में कोई आ जाए, लेकिन इसमें क्या होगा ना कि मेरा शॉर्ट्स डेली अपलोड करता रहूँगा। और ये लगभग हम आदरवाड़ी सर्कल पहुँच चुके हैं। अब आदरवाड़ी सर्कल से सिग्नल से हम लेंगे टूवर्ड्स दुर्गाड़ी किला की तरफ राइट, और दुर्गाड़ी किला से राइट लेते हुए डायरेक्ट हम बाईपास पकड़ते हुए डोंबेली निकल जाएंगे, जो कि टूवर्ड्स बैल बाज़ार जाता है। चलो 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 चलो, सिग्नल खुला है, चलो भाई चलो। सिग्नल बंद हो जाएगा यार, नहीं तो चलो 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 चलो। ये डिड इट। ये अब हम आ गए टुवर्ड्स दुर्गाड़ी किला चौक की रोड पे। यहाँ से हम लगभग नहीं बोल के भी तो मुमरा हमें पड़ जाएगा एक 22 किलोमीटर्स लगभग, जहाँ हमें जाना है।
ये आजकल बहुत अच्छा होटल है ग्रीन लीफ, यहाँ आना है। ये आफ्टर आदरवाड़ी चौक पड़ता है राइट हैंड साइड में, टूवर्ड्स हम जाते हैं जब दुर्गाड़ी किला। ये आ गया हमारा मछली चौक बोलते हैं इसको, वाडेगर सर्कल। इंसान सोचता कुछ है और हो कुछ और जाता है। जैसे कि सोचो कि हमें निकलना है अर्ली मॉर्निंग, चलो आज ये प्लान किया वो प्लान किया, लेकिन क्या होता है ना, एक दिन पहले शेड्यूल ऐसा हो जाता है ना रात का कि टाइम कुछ एडजस्ट हो नहीं पाता है। अब लगभग ये हम पहुंच गए हैं छत्रपति शिवाजी महाराज चौक, जो कि दुर्गाड़ी किला भी बोलते हैं इसे। आगे दुर्गाड़ी माता मंदिर है। यहाँ से राइट ले लेंगे तो हम थाने भिवंडी नासिक की तरफ जा सकते हैं। और ये ऊपर देख रहे हैं ना जो दोस्तों, ये जो झाड़ दिख रहे हैं ऊपर, यहाँ पे हमारे दुर्गाड़ी माता मंदिर है, जो कि छत्रपति शिवाजी महाराज जी ने इनकी मूर्ति स्थापित की थी। यहाँ पे भी आपको एक दिन ज़रूर लेके आऊँगा। ये रहा दुर्गाड़ी माता मंदिर का गेट। और क्या बोल रहे हैं, अब भी आया मैं जस्ट। हाँ चलो, हाँ सर्वोदया मॉल और डोंबिवली के लिए काफ़ी शॉर्टकट है ये। और ये अपने लेफ़्ट साइड में आ रहा है ये कल्याण का APMC मार्केट, ग्रेन मार्केट बोलते हैं जिसे। और सब्ज़ी वगैरह भी यहाँ पे उतरती है, आलू कांदे वगैरह। ये अब नई शॉप्स बनी है यहाँ पे, हाल ही में मैंने तो अब देखी। और यहाँ से हम जब अंदर चले जाते हैं ये पड़ जाता है फूल मार्केट। ये आ गया हमारा राइट में पतरी पुल, लेफ़्ट लेंगे तो हम जाएंगे सर्वोदया मॉल की तरफ, कल्याण स्टेशन, शिवाजी चौक, शिवाजी महाराज चौक सॉरी। और ये हमने अभी पकड़ लिया है जो कि है हमारा पतरी पुल बोलते हैं इसे। देखिए कितने खूबसूरत घर को पेंट्स किए हुए हैं ऊपर पहाड़ पे, दिख रहे होंगे आपको आई थिंक। बहुत ही रंग बिरंगे पेंट्स हैं, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा। अब ये हमने पकड़ लिया है डोंबिवली की तरफ जाने वाला रास्ता टुवर्ड्स नेत्रावली। और इसी रोड पे आगे लेफ्ट हैंड साइड में हमारा पड़ जाता है मेट्रो मॉल, कल्याण वेस्ट ईस्ट। ये समझ नहीं आता लेकिन है अपने कल्याण का। ये देखिए लेफ्ट हैंड साइड में मेट्रो मॉल। छोड़ दे। और ये हम लोग नेत्रावली चौक क्रॉस करके टुवर्ड्स सूचक नाका की तरफ, सूचक नाका बोलते हैं, जो कि कल्याण वेस्ट और ईस्ट को और उल्लासनगर को कनेक्ट करता है। ये राइट लेफ्ट, यहाँ से लेफ़्ट लेंगे तो हम पहुँच जाएंगे कल्याण ईस्ट, उल्लासनगर, विट्ठलवाड़ी, और सीधा ये हमारा पड़ता है डोंबिवली ही। लगभग हमने डोंबिवली टच कर लिया है। बोर्ड लगा हुआ है सामने, यहाँ से जो रास्ता जाता है राइट हैंड साइड में, तो हम लोग डोंबिवली सिटी की तरफ यहाँ से चले जाएंगे। स्वागत विजय दादा वडार पाटिल प्रवेश द्वार। दोस्तों थोड़ी आज आवाज़ में मेरी प्रॉब्लम है गले में, क्योंकि सवेरे जब मैं उठा तो मेरे गले में बहुत दर्द हो रहा था और वो दर्द मेरा अभी तक गया नहीं है। इस वजह से मैंने खाना भी बराबर नहीं खाया है। तो सोचा था कहीं रास्ते से मेडिसिन ले लेंगे, और मेडिसिन लेने के लिए चलिए ये भारत पेट्रोलियम यहाँ पे फिल कराएंगे गाड़ी में पेट्रोल।
डेस्टिनेशन की तरफ टुवर्ड्स मुमरा एग्जैक्ट हमें मुमरा नहीं जाना है, हमें जाना ओनली शीलफाटा तक। शीलफाटा की तरफ ये रोड जाता है मेनली पुणे, न्यू मुंबई भी कनेक्ट होता है यहाँ से, ऐरोली। अरे भैया बुलेट है ना, आराम से चलाने वाली गाड़ी होती है ये, ऐसे भगाई नहीं जाती बुलेट, राजा गाड़ी है वो, उसको आराम से चलाओ। ये लौंडा गाड़ी नहीं है कि इसे कट कुट मार के चलाओ। तो ज़रा प्यार से यार, बुलेट को प्यार से भर दो यार, राजा गाड़ी है, आराम से मजा लो उसका। तुम लोग बुलेट ही है, वाकई में सच बात है ना, जो पहले वाली बुलेट थी ना स्टैंडर्ड, वो बंद कर दी ना, नहीं तो इनकी ना औकात नहीं होती बुलेट चलाने की। वो बुलेट है ना अच्छा भला नहीं चला पाता था, जो कि मेरे पास भी थी। उसका वेट ही इतना होता था, उसको स्टार्ट करने के लिए उसका मीटर सेट करना पड़ता था। अगर उसने बैक मार दिया तो उसकी एंकल की हड्डी ना अपने पैर की वो टूट जाती थी, जबकि मुझे भी 1-2 बार मोच आ चुकी है उसी की वजह से। आजकल क्या है, नॉर्मल बुलेट तो इसको बोलेंगे नहीं, बाइक ही बोलेंगे। ओ मामा, तो इसको बुलेट नहीं बाइक ही बोलेंगे। बाइक सेल्फ स्टार्ट दे दिया है, नॉर्मल गियर है बाइक के जैसे, बुलेट जैसा तो कुछ रहा ही नहीं उसमें। ये हमारा है रीजेंसी अनंतम का गेट। ओ छोटे, क्या हाल है? सो दोस्तों, मेरा तो बोलने का यही मतलब है कि यार आप बाइक जब भी चलाते हो ना तो आराम से चलाइए, कोई घाई नहीं, व्यूज़ का मज़ा लेते हुए चलाइए, यहाँ वहाँ देखते हुए चलाइए और अपने प्रॉपर लेन में चलाइए। बाकी कैसा है, मैं तो ये ज्ञान दे रहा हूँ आप लोग को अभी, लेकिन मैंने भी पहले बहुत ही उल्टी सीधी गाड़ियाँ चलाई हैं, लेकिन अभी नहीं, छोड़ दिया सब। अब प्यार मोहब्बत से गाड़ी चलती है, कोई घाई नहीं, कुछ नहीं। लेकिन एक चीज़ है, वो आजकल जो रील चल रही है ना, यार गाड़ी बड़े आराम से चलानी चाहिए यार, कोई घाई नहीं करनी चाहिए। लेकिन जो कोई ओवरटेक करके जाता है ना फुल स्पीड में, तो यार पुराना कीड़ा हमारे में भी जाग जाता है, ये गया कैसा बंदा आगे। क्या बात है, तनिक मनी मन मुस्कावत रही। अरे बुलेट वाले चाचा फिर आ गए। मैं वो तो बोला चलो ये पीछे रुक गए, बुलेट की जान छूट गई इनसे, लेकिन ये तो चाचा जी फिर आ गए। आज तगड़ी रेस। नहीं भैया नहीं, हम नहीं भगाएंगे। ये तो हमने उसको बता दिया कि भाई तुम बुलेट चला रहे हो, बुलेट के हिसाब से चलाओ, नहीं तो घोड़ा हमारा भी बहुत फास्ट है। हमारे पास भी KGF वाली बड़ी माँ है, जो एक बार चलती है ना तो लोगों के कान बंद हो जाते हैं। तो उस वजह से कैसा है, ऑलरेडी एक तो कैसे पलावा, जो आगे पलावा सिटी बनी है, तो उन्होंने काफ़ी मतलब ट्रैफिक कर रखी है। और अभी फ़िलहाल तो रोड बनने के बाद थोड़ा सॉल्व हुआ है, और अभी ब्रिज बनेगा तो और थोड़ा सॉल्व हो जाएगा। यहाँ पे ये बन रहा है राइट हैंड साइड में साई वर्ल्ड ड्रीम्स ग्रुप का प्रोजेक्ट। तो उस वजह से ना काफ़ी ट्रैफिक हो जाती है। तो अभी आगे चल के क्या होने वाला, वो तो ब्रिज बन ही जाएगा, लेकिन अभी जो यहाँ पे प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं, तो फिर यहाँ पे आगे चल के यहाँ पे बॉटल नेक होने वाला है। मतलब प्रॉब्लम ख़त्म होने वाली नहीं है। इनको मानपाड़ा से लेके ना एक फ्लाईओवर बना देना चाहिए पूरा, जो कि डायरेक्टली उतर जाए आफ्टर पलावा और शुरू हो मानपाड़ा से। ये भी है एक डोंबेली का प्रोजेक्ट है, आई लव डोंबेली लिखा हुआ है रुनवल ग्रुप का। और ये लेफ़्ट साइड में है हमारे यहाँ लोधा का प्रोजेक्ट, लोधा ग्रुप का। वेलकम टू पलावा।
मानपाड़ा मेट्रो स्टेशन। प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं, देखिए ये मामा फिर आ गए, ये नहीं सुधरेंगे, ये बुलेट के कान खींच के इनकी जान निकालते ही रहेंगे। ये भगाई जा रहे हैं, भगाई जा रहे हैं। अरे बस बाबा बस, मालूम है भाई, तुम बड़े राइडर हो, बुलेट भगा रहे हो। चलो भाई दिल्ली, चलो भाई मुंबई। मैं छोटा था ना पहले, तो मैं बहुत एक चीज़ बोलता था, चलो भाई दिल्ली, चलो भाई दिल्ली। पता नहीं क्या था, लेकिन याद है अभी भी। और पहले यहाँ पर भी टोल हुआ करता था, लेकिन वो टोल भी अभी हटा दिया। जैसे कोनगांव में टोल था, वो भी हटा दिया, और यहाँ पे भी जो टोल था वो भी हटा दिया। और ये फ्लाईओवर पड़ता है हमारा पलावा का, जो कि रेलवे क्रॉसिंग का फ्लाईओवर है। और ये राइट हैंड साइड में बिल्डिंग्स दिख रही होंगी आपको, ये सब पलावा की बिल्डिंग्स है ऊपर बड़ी वाली। और ये एक्सपीरिया मॉल, ये रहा देखिए, ये है एक्सपीरिया मॉल पूरा पलावा का। काफ़ी अच्छा मॉल है, मैं भी गया था 2-3 बार। आज ये काम अगर मेरा जल्दी निपट जाता है तो मुझे जाना है मेरे फ्रेंड के एक ढाबा पे। वो उन्होंने ढाबा खोला है उल्लासनगर में, जो फार्मो लाइन से रास्ता जाता है अंबरनाथ की तरफ। वहाँ पे उन्होंने ये छोटा सा एक मतलब बहुत प्यारा ढाबा खोला है, पंजाबी ढाबा एंड चाइनीज़ कॉर्नर करके। तो हफ्ता हो गया मुझे बोला था, लेकिन पर मैं जा नहीं पाया। कल मैसेज किया था तो थोड़े गुस्से में थे, नाराज़ थे। बोलता है यार अभी आपको क्या स्पेशल इनविटेशन देनी पड़ेगी। मतलब मेरा ख़ास दोस्त, बोलते हैं ना कि मतलब आज की तारीख में सिर्फ एक ही दोस्त मेरा जो ख़ास है वही, तो जाना तो बनता है ना दोस्तों। तो आज देखेंगे, अगर हमारा गाड़ी का काम थोड़ा जल्दी हो गया तो ज़रूर जाएंगे एक दिन। ये शॉप पे भी आना है मुझे, राइड एंड राइडर जो शॉप है, इधर बाइक के सामान वगैरह बहुत अच्छे मिलते हैं, एक्सेसरीज, हेलमेट्स हो गया, और जो आपको चाहिए यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे भी काफ़ी अच्छी बिल्डिंग्स बन गई है हाईवे पे, कॉम्प्लेक्स 7-7 माले की। ये है हमारा टूवर्ड्स पूना की तरफ जाता हुआ या JNPT की तरफ जाता हुआ ट्रैफिक। सब ट्रक्स हैं यहाँ पे। ये मे बी अहमदाबाद से या तो नासिक से आया हुआ है पूरा ट्रैफिक है ये। सबसे बड़ी बात बता दूं आपको, इसी रोड पे ना एक लेफ्ट हैंड साइड में हनुमान ढाबा आता है, हनुमान ढाबा। मेरे पापा जब एब्रॉड में रहते थे तब हम लोग उनको जब छोड़ने या लेने जाते थे ना, तो हमारा यहाँ पे हॉल्ट ज़रूर होता था, और मुझे इसी के नज़दीक आके भूख लग जाती थी। जाने के टाइम भी और आने के टाइम भी मुझे पता था बस ढाबा आने वाला, और बस मुझे भूख लगनी चालू हो जाती थी। मैं बहुत छोटा था तब उस टाइम। होटल हनुमान, ये अब होटल हो चुका है हनुमान। पहले ये ढाबा था, मतलब ये बाहर तक था, बहुत बड़ा इसका ये गार्डन टाइप था। दोस्तों लाइफ में कोई चीज़ परमानेंट तो रहती नहीं है। चीज़ यहाँ पे जाना है हमको, यहाँ पे जाना। अरे बंद है क्या? कहाँ है भैया? चालू है कि बंद है? भैया ये ईजान वाला बंद है चालू है? ये ईजान वाला बंद है चालू है? यहीं लगाओ। मिशलिन का टायर है 140, 70 और 17, जो मैंने अपडेट कर दिया, 120 से 140 कर दिया है। तो देख सकते हैं टायर की कंडीशन हम देख सकते हैं। और ये हमारे पीछे फिट होने जा रहा है। और आगे के लिए मैंने चूज़ किया है 120, जो कि इसमें पहले 100 का लगा हुआ है, लेकिन मैं अब 120 का डालने वाला हूँ। तो फिट होने के बाद आपको पूरा दिखाएंगे। ये दोस्तों आ गया अपना फ्रंट टायर 120, 80, 17, ये भी मिशेलिन का है। इसको भी मैंने 110 से 120 अपग्रेड कर दिया। देख सकते हैं टायर की कंडीशन। एक बार फिट हो जाए पूरा मैं आपको शॉर्ट दिखाऊंगा। दोस्तों हम कल्याण से मुमरा चले गए, शिलफाटा। गाड़ी के दोनों टायर्स चेंज करा दिए, अपग्रेड करके डलवा दिए। मिशेलिन के दोनों टायर है, फ्रंट और बैक। रियर में है
140 70 17 और फ्रंट में है 120 80 17। तो वहाँ से हम लोग अपग्रेड करके निकल चुके हैं ईशान टायर से और अब हम पहुँचे हैं उल्लासनगर। आने के टाइम का मैंने वीडियो शूट नहीं किया, मैं बोला क्योंकि जाने के टाइम तो मैंने बना दिया था। और अब उल्लासनगर में मुझे 2 काम है। एक तो इसकी क्लच प्लेट चेक करवानी है कि वीक है कि ओके है, और दूसरा ब्रेक, रियर ब्रेक का जो कंटेनर है वो हल्का सा लीकेज है, तो वो भी एक बार चेक कराना। अगर अवेलेबल है तो नया डाल देंगे। फिर उसके बाद लास्ट जो काम है, मैंने आपको बताया था कि मेरा फ्रेंड है जो हरजीत, उसके ढाबे पे जाएंगे, उससे एक 5-10 मिनट बात करेंगे, फिर निकलेंगे अपने घर को कल्याण। सो स्टे ट्यून्ड। जैसे कि हमारा गाड़ी का काम तो हो गया, क्लच प्लेट चेंज हो गई, इंजन ऑयल चेंज हो गया, सब हो गया। अभी हम चले अपने दोस्त के ढाबे पे जो कि यहीं लेफ्ट साइड में है। ये देखिए आ गई। हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं। हमारे फ्रेंड का जो ढाबा है, मतलब छोटा सा, जो बहुत ही अच्छा बनाया हुआ है छोटी सी जगह पे। और यहाँ पे ऑल चिकन राइस वगैरह जो भी चाइनीज़ आइटम है, फ़िश वगैरह, झींगा सब मिल जाता है। और ये टूवर्ड्स जब हम उल्लासनगर से आते हैं तो यहाँ पे अंबरनाथ गेट पड़ता है, साईं बाबा मंदिर, बस ये उसी के पहले ही है। तो आप ही आइए और एक्सपीरियंस कीजिए।